अस्सलाम वालेकुम। अभी मॉर्निंग टाइम में हम आए हुए इधर बीच पे, तो अभी फिश पकड़ने की कोशिश कर रहा है। अभी हम आए थे इधर ये बोट की तरफ, बीच की तरफ, लेकिन अभी फ्राइडे है तो हमें घूमने का चांस नहीं मिला, क्योंकि ये लोग कह रहे कि आफ्टर 4 o'clock ये ओपन होता है। तो अभी हमने मज़ा नहीं लिया घूमने का, तो चलो इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट टाइम